नमस्कार दोस्तों, आज हम लाए एक नया प्रोडक्ट, एक मेडिसिन जिसका नाम है एस्कोडेक्स एलिस। ग्लेनमार्क कंपनी का है। 100 ml इसका क्वांटिटी है। एक सिरप बेस है। इसमें कंपोनेंट है लीवोसाल्ब्यूटामॉल सल्फेट, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड एंड गुएफेंसिन एक्सपेक्टोरेंट। तो ये क्या करते हैं? इसका जो एमआरपी है 144 रुपीज़ का है। ग्लेनमार्क कंपनी का बहुत ही अच्छा ब्रांड है। ये खांसी, सर्दी, जुकाम वगैरह में यूज़ होता है। लीवोसाल्ब्यूटामॉल ये जो कंपोनेंट है ये इनहेलर में भी यूज़ होता है। ब्रोंकोडायलेटर इसके हिसाब से यूज़ होता है। और ये अभी कॉफ सिरप में है। तो कॉफ सिरप में क्या करते हैं, जो चेस्ट में कंजेशन रहता है, सांस लेने में जो दिक्कत होता है, COPD, एस्थमा, इसमें यूज़ होता है। इसमें पेशेंट को आराम रहता है, सांस लेने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है। एम्ब्रोक्सल जिसका म्यूकस, जो खांसी है, म्यूकस आता है, ठीक है, तो उसका जो थिक म्यूकस होता है, गड़ा जो म्यूकस होता है, उसको पतला करते, थिन करते, ठीक है। और गुएफेंसिन ये जो है ये म्यूकस को बाहर निकलने में मदद करते। इसमें ये पीने के बाद ज़्यादा म्यूकस सिक्रेशन ज़्यादा होता है, ठीक है। बार बार म्यूकस को बाहर आता है तो थूकना पड़ता है। तो ये बहुत ही हेल्पफुल है। जिसमें चेस्ट या थ्रोट, गले में खराश, चेस्ट में कंजेशन, टाइटपन, तो ये सब वो धीरे धीरे ठीक कर देते हैं। इसको आप ले सकते हैं, डॉक्टर की सलाह से आप दिखा के आप यूज़ कर सकते हैं। और चिल्ड्रन से इसको दूरी पे रखना है। कीप ऑल मेडिसिन आउट ऑफ रीच ऑफ चिल्ड्रन। और ये ब्रोंको डायलेटर है, म्यूकोलाइटिक एजेंट है इसमें। इसका आप यूज़ कर सकते हैं, सर्दी खांसी जुकाम में यूज़ कर सकते हैं खाना खाने के बाद। नहीं तो डिजीनेस या फिर कभी कभी हार्ट बीट बढ़ भी सकता है। और ये सब साइड इफेक्ट होता है पर ये बहुत ही कम, ठीक है। थैंक यू।